तन को जोगी सब करें, मन को बिरला कोई, सब सिद्धि सहजे पाइए, जे मन जोगी होई। चिर सजग आखी आज कैसा व्यस्त जाग तुझको दूर जाना जाग तुझको दूर जाना सुबह मेरे लिए इसका मतलब है शुरुआत, आरंभ। हर सुबह उस दिन की शुरुआत है। एक नया पन्ना, और उस पन्ने पर क्या लिखना है ये आप पर और आपकी सुबह पर निर्भर है। जस्ट लाइक आवर लाइव्स, कितना खूबसूरत ख्याल है ना कि हम अपनी हर सुबह में अपने आने वाले वक्त की कहानी लिख सके। मेरे दिन की शुरुआत आज हुई मंदिर की घंटियों, आरती और इतने सोलफुल म्यूजिक से। आई एम एट द हार्ट ऑफ ऑल थिंग्स कबीर एट द महिंद्रा कबीरा फेस्टिवल इन वाराणसी। कहते हैं बनारस में सूरज की पहली किरण आपकी रूह तक पहुंचती है। अगर पूरे विश्व में कोई ऐसी जगह है जहां सूरज की पहली किरण का रोज जश्न मनाया जाता है तो वो है काशी की नगरी बनारस। The morning itself was absolutely fabulous. I woke up early morning with the sunrise, went out. It was so quiet, so nice. All you could hear was the boat people and the people being ferried across. The birds, like you can hear them now. The sun was just coming up. It lit the river and it was just absolutely beautiful. Actually, हम लोग जब सुबह 4 बजे नाव से आए यहाँ पे तो that experience was an unparalleled experience. It was amazing. एक tradition है बनारस में कि जितने भी संत हैं वो हमेशा करीबन 3:30 बजे के आसपास भोर में आते हैं गंगा में स्नान करने के लिए, क्योंकि उसको कहा जाता है ब्रह्म मुहूर्त। वो 3:20 से 3:30 तक के बीच का वो जो समय होता है जिसके अंदर सबसे ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जीज होती है, क्योंकि भूत वेला खत्म हो चुकी रहती है। ये सबसे ज़्यादा ब्रह्म मुहूर्त की एक पॉजिटिव एनर्जी रहती है। 6:30, the music starts, the sun rises, and you just sort of rise with the music. बनारस आने की बहुत सी वजह हैं, लेकिन अगर ये सारी एक ही जगह मिल जाए एक ही एक्सपीरियंस में तो क्या बात है। यही है महिंद्रा कबीरा फेस्टिवल का जादू। यहाँ बिताए हुए 3 दिन शायद आपकी जिंदगी के सबसे यादगार 3 दिन होंगे। भला हुआ मोरी माला टूटी
भला हुआ मोरी मटकी पुटी मैं तो राम भजन से झूठी रे मोर सर से टली भला मैं तो पनिया भरन से झूठी रे मोर सर से टली भला कबीरा मोर सर से टली भला कबीरा मोर सर से टली भला The state of mind that we are experiencing here, can we carry it in a crowded metro? Can we carry it in a board meeting where there is chaos and there are words being exchanged and deals falling through? Can we carry this mindset? If we restrict Kabir, enough, if you remove all equations, that yahan pe kuch nahi hai, yahan pe Ganga kinare mein baitho aur gaane suno, yahan pe peace to natural hai, lekin Kabir wo kehte hai ki bhaiya isiliye main Kabira bazaar mein khada hai. कबीर गंगा किनारे में बैठा नहीं था कबीरा बाजार में खड़ा था अपना छक्की चल रही थी अपना चरखा घूम रहा था भाई मैं रोज अपना काम कर रहा हूँ आप भी अपना रोज का काम करें सो वी कम हियर टू रीइंफोर्स टू टेक अ बिट ऑफ बनारस इन द क्राउडेड मेट्रोज बैक इन दिल्ली इन द क्राउडेड लोकल ट्रेन्स इन बॉम्बे इन द हाई एनर्जी चार्ज बोर्ड रूम डिस्कशंस इन आवर पर्सनल इक्वेशंस वेयर देयर इज टीयर्स एंड स्वेट एंड हैपनिंग कैन वी टेक अ स्लाइस ऑफ कबीर इन बनारस विद अस दैट इज व्हाट कबीर इज ऑल अबाउट ठहराव That stillness, I think that all of us seek. And that is something that, because the city is steaming, the river is steaming, there's so much life. Whether you come at 5:30 in the morning or you're going back at 1:30 at night, the city never sleeps, the river never sleeps. There's, the fires are burning, the birds are there, the river is flowing, but there's stillness also. And that momentary stillness is what all of us are seeking. That shunyata, kahan milti hai shunyata? You know, that where do you find that emptiness? And like Kabir says, you know, mohe kahe dhunde re bande. So that answers, he's told us, the answers are within you. There are some places where you don't have to feel or think about who you are, what you're doing, why you're existing in this space. Yahan kyun baithe hain, wahan kyun ga rahe hain, wo kyun kar rahe hain. And that, I think, Banaras has given that space, both emotionally and also literally. Had had karte sab gaye par be had gayo na ko. Are anhad ke maidan mein raha kabira so, raha kabira so. यही है महिंद्रा कबीरा फेस्टिवल का जादू. यहाँ बिताए हुए तीन दिन शायद आपकी जिंदगी के सबसे यादगार तीन दिन होंगे बनारस की गलियों के चर्चे तो पूरे हिंदुस्तान में हैं, लेकिन ऐसी भी क्या बात है यहाँ के बनारसीपन में आप बनारस के किसी भी गली और नुक्कड़ में चले जाएं, आपको वहाँ खाना परोसने वाले रेस्टोरेंट कम और स्टोरी टेलर्स और कहानीकार ज्यादा मिलेंगे हम लोग देखिए बनारसी हैं खड़ी एकदम जो मजा आता है एकदम सच्चा एकदम बोलते हैं एकदम सामने फेस टू फेस ये बनारसी अगर बोली भाषा ना रहे तो कोई मजा नहीं है बनारसी भाव नहीं है तो कुछ नहीं हो कुछ नहीं है यहाँ आदमी मस्त रहलन कोई के बारे में सोचलन नहीं नहीं यही मारे का नाम हो काशी धीरे सब कुछ हो धीरज के बल मीठे फलाए अमृत होए नन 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 नन